नमस्कार शुभदा विद्यालय यूट्यूब चॅनलमध्ये पुन्हा एकदा आपल्या सर्वांचं मनापासून स्वागत आज आपण इयत्ता नववीच्या वर्गाचा हिंदी विषयाचा तास घेणार आहोत आणि या तासाला आपण हिंदीची द्वितीय सत्र परीक्षा दोन हजार चोवीस पंचवीसची प्रश्नपत्रिका आपण उत्तरासहित सोडवणार आहोत ही चालू शैक्षणिक वर्षाची प्रश्नपत्रिका आहे आपल्याला नक्कीच उपयोगी ठरणारी आहे यासारख्या इतर विषयांच्याही प्रश्नपत्रिका आपल्याला हव्या असतील पॅटचे शासनाचे पेपर आपल्याला हवे असतील संकलित मूल्यमापन दोनचे तर त्या क्वेश्चन पेपर पाहण्यासाठी डिस्क्रिप्शन बॉक्समध्ये दिलेली प्लेलिस्ट अवश्य पहा तत्पूर्वी मित्रांनो आपण नवीन असाल अजूनही चॅनलला आपण सबस्क्राईब केलं नसेल तर चॅनल सबस्क्राईब करून बेल ऐकॉनवर क्लिक करा म्हणजे नवीन व्हिडिओची नोटिफिकेशन आपल्यापर्यंत सहज पोहोचेल आपल्याला हा व्हिडिओ उपयोगी वाटला तर व्हिडिओला लाईक करा आणि आपल्या मित्रांनासुद्धा शेअर करा काही अडचण आल्यास कमेंट करा या क्वेश्चन पेपरमध्ये असलेल्या सर्व प्रश्नांची उत्तरं देण्याचा मी प्रयत्न करत आहे काही ब्रॉड क्वेश्चनची उत्तरं राहिली असतील शेवटचं उपयोजित लेखनाची तर ती पाहण्यासाठी डिस्क्रिप्शन बॉक्समध्ये दिलेली प्लेलिस्ट पहा किंवा आपल्या चॅनलचे होम पेजवर जाऊन इयत्ता नववी हिंदीची प्लेलिस्ट पहा त्यात आपल्याला हिंदी विषयाचा संपूर्ण अभ्यास करता येईल प्रश्न पहिला ऐंशी गुणांचा आपला हा पेपर असणार आहे आणि तीन तासाची वेळही दिली जाईल प्रश्न पहिला निम्नलिखित पठित गद्योष पडकर दिगे सूचना ओके अनुसार कृतीया के आठ गुणांसाठी आपल्याला हा आपल्या पाठ्यपुस्तकातलाच एक उतारा दिलेला आहे पॅसेज दिलेला आहे तो आपण काळजीपूर्वक वाचायचा आहे आणि त्यानंतर त्यावर आधारित विचारलेल्या प्रश्नांची उत्तरं आपल्याला लिहायची आहेत बघा हा उतारा। संजाल पूर्ण रेफ्रिजरेटर आने के पूर्व घरवालो के विचार तीन विचार लिखने वो पहिला है रेफ्रिजरेटर कहाँ रखेंगे, दूसरा है आईस्क्रीम बनाएंगे और तीसरा है बिजली कनेक्शन लेना है तैनन्तर दूसरा रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए दो अंकों के लिए एक मोहल्ले में समाचार उड़ती बीमार से भी तेज फैलते है दूसरा है रेफ्रिजरेटर में लोगों की अनामत जो पड़ी थी तैनन्तर तीसरा जोड़िया बनाइए दो अंकों के लिए अगट, मेरठ ब प्रायवेसी कोलकाता ड संदेश सिंधी अ आलू और लेखक क करेल ले। या पद्धतीने जोड्या लावायचे आहेत चौथा चिंता चिता समान विषय पर अपने विचार लिखिए त्यानंतर कृतिक एक अजून एक पठीत गद्यांश आपल्याला दिलेला आहे आठ गुणांसाठी तो वाचायचा आहे आणि त्यानंतर त्यावर आधारित विचारलेल्या प्रश्नांची उत्तरं लिहायची बघा पहिला प्रश्न विनोबाजीने इस वृत्तो का परिपालन किया सत्य अहिंसा और ब्रह्माचार्य अगला प्रश्नों के उत्तर लिखे दो अंकों के लिए विनोबाजी के मन में क्या विचार आता था क्या ईश्वर मुझसे कोई सेवा लेगा अगला विनोबाजी कौन सा कपड़ा इस्तेमाल करते थे करघे पर बुना कपड़ा ही इस्तेमाल करते थे तीसरा शब्दों का वचन बदलकर लिखे थाली थालिया लोटा लोटे अपरिग्रह इस विषय पर परि विचारलेखी दो अंको केले पाठाच्या आधारे आपण या प्रश्नाचं उत्तर लिहायचं आहे त्यानंतर ई भाग चार गुणांसाठी एक अपठित गद्य परिच्छेद या ठिकाणी दिलेला आहे म्हणजेच पाठ्यपुस्तकाच्या बाहेरचा तो आपण वाचायचा आहे आणि त्यावर आधारित विचारलेल्या कृती आपल्याला सोडवायच्या आहेत एक संजालपूर्णकीची प्राचीन कालमे में या संरक्षित करने के साधन तीन साधन लिखने पत्ते ताड़पत्र और कास्य पत्र अगला प्रश्न विभाग दोन पद्य विभाग के लिए दो के लिए सत्य और असत्य लिखिए पठित पद्यांश दिया गया है यहाँ पर एक कविता दी गई है पाठ्यपुस्तक में से और इसके प्रश्न है कब्र पर मजार पर यह दिया मुझे नहीं सत्य यह किसी नेता का पुण्य प्राण दान है असत्य अगला प्रश्न समानार्थी शब्द लिखो फूल पुष्प वायु हवा यह स्वतंत्र भावना का गान है पंक्ति में दी गई सूचनाओं के अनुसार कृतियाँ कीजिए के लिए पहला आकृति पूर्ण कीजिए कुंडली में बताया गया है महत्व गुणों का दूसरा इन दोनों का रंग एक जैसा है कौवा और कोयल पहला गुण को गाहक सहस नरी कविता दी गई है वो पढ़नी है अगली कृति आकृति पूर्ण कीजिए कवि दृष्टि से मित्र की परिभाषा संगडोले बोलते नहीं मतलबी पैसा न रहने पर मुख से बोलते नहीं अगला प्रश्न उपयुक्त कुंडलिया का भावार्थ लिखिए दोकों के लिए विभाग तीन पूरक पठन के लिए निम्नलिखित पठित पूरक पठन का अपनी सूचना के अनुसार कृतया कीजिए कविता दी गई है और उसका उत्तर है जोड़ी लगाइए विषण क जीवन क्षुद्र ड अहंता मनुज अ प्रकृति विश्व ब चेतना अगला प्रश्न काव्य द्वारा प्राप्त संदेश लिखे दो अंकों के लिए कविता के आधार पर आप लिख सकते हो अगला प्रश्न है निम्नलिखित गद्यांश पढ़कर दी गई सूचना के अनुसार कृतय कीजिए चार अंकों के लिए परिचय दिया गया है देखिए परीक्षित का पठन करना है और उस परिचित के आधार पर दी गई कृति पूर्ण कीजिए पिताजी के गुण समय की पाबंदी दूसरा गुण है शुद्ध स्वच्छ लिखावट और तीसरा गुण विनम्र निज्जल व्यवहार अगला प्रश्न समय की पाबंदी विषय पर अपने विचार लिखे दो अंकों के लिए प्रश्न चौथा विभागचार भाषा अध्ययन के लिए चौदह अंकों के लिए ये प्रश्न आपको पूछा गया है सूचना के अनुसार कीजिए कीजिएखित की शब्द का शब्दभेद पहचान कर लिखिए पांचे शब्द का शब्दभेद है संख्यावाचक विशेषण अवयवों का प्रयोग कीजिए मेरे साथ क्या आएगा अरे इतना बड़ा सा लगातार पैसे मांग रहा है अगला उनके आशीर्वाद आज भी हमें मिलते मिते है, है पर रहेंगे लिखना है और वो वाक्य अपूर्ण वर्तमान काल रहे जब हो जाएगा भुग कीजिए संधि विच्छेद विद्यानंद विद्या अधिक आनंद स्वर संधि धर्मार्थ धर्म अधिक अर्थ व्यंजन संधि अगला प्रश्न क्रिया का प्रथम तथा द्वितीय प्रेरणार्थक रूप लिखे दो अंकों के लिए चलना चलाना चलवाना डरना डराना डरवाना अगला प्रश्न रचना के आधार पर वाक्य का नाम लिखिए अगला प्रश्न मुहावरे का अर्थ लिखिए संकल्प करना यानी निश्चय करना मैंने सच बोलने का संकल्प किया दूसरा है चंपत होना यानी कि भाग जाना पुलिस को देखकर रामू चंपत हो गया अगला प्रश्न है वाक्य का प्रयुक्त कारक पहचान कर उसका भेद लिखिए राम ने रावण को मारा उसका प्रयुक्त कारक है कर्ता कारक अगला है वाक्यों को शुद्ध करके लिखे मैंने भी खाना खाया है दूसरा है मैं तुम्हारे साथ रहूंगा। आखिरी विभाग है पांचवा रचना विभाग उपयुजित लेखन के आधार पर छब्बीस अंकों के लिए पांच अंकों के लिए पहला प्रश्न पूछा गया है पत्र लेखन दो पत्र दिए गए हैं उनमें से कोई एक पत्र आपको लिखना है आपको इस उपायुजित लेखन के आधार पर जानकारी चाहिए हो तो हमारे चैनल की हिंदी की प्लेलिस्ट देखें उपयोग हिंदी व्याकरण उनमें से आपको सब कुछ प्रश्न आराम से मिल जाएंगे अगला प्रश्न है कहानी लेखन पाँच अंकों के लिए यहाँ पर एक अधूरी कहानी दी गई है आपको वो पूरी करनी है तीसरा है वृत्तांत लेखन कुछ मुद्दे दिए गए हैं इस मुद्दे के आधार पर आपको बाल दिवस का वृत्तांत लिखना है अगली कृति आ भाग के लिए पाँच अंकों के लिए विज्ञापन तैयार करने है एक दंत मंजन की कुछ मुद्दे दिए गए हैं वो मुद्दे विश्व विज्ञापन में आने चाहिए विज्ञापन यानी जाहिरात। अगला प्रश्न सात अंकों के लिए निबंध दिया गया है तीन उन्हें तीन निबंधों में से कोई एक निबंध पर अपने विचार लिखने हैं सौ से अस्सी शब्दों तक पहिला विषय है मेरा प्रिय लेखक दुसरा सेल्फी सही या गलत और तिसरा है किसान की आत्मकथा अशा प्रकारे विद्यार्थी मित्रांनो आज आपण इयत्ता नववीची हिंदी विषयाची द्वितीय सत्रपरीक्षा दोन हजार पंचवीसची प्रश्नपत्रिका उत्तरासहित सोडवलेली आहे आपल्याला हा व्हिडिओ नक्कीच उपयोगी ठरणार आहे यासारखे नवनवीन व्हिडिओ पाहण्यासाठी आपल्या चॅनलला सबस्क्राइब करून बेलायकॉनवर क्लिक करा आणि डिस्क्रिप्शन बॉक्समध्ये दिलेली प्लेलिस्ट थैंक यू फॉर वॉचिंग प्लीज सब्सक्राइब